हेलो दोस्तों। आज हम बात करेंगे दोस्तों ट्रांसफार्मर में आखिर नॉइस क्यों होती है। अगर हम अक्सर ट्रांसफार्मर के पास जाते हैं तो उसमें अजीब तरह से एक हमिंग नॉइस सुनाई देती है, या क्यों होता है। अगर हम ट्रांसफार्मर की बात करें दोस्तों, तो यह जानते जैसे आते स्टैटिक डिवाइस, इसमें ना कोई मूविंग मूविंग पार्ट भी नहीं होता है, मूविंग पार्ट नहीं होता, लेकिन वॉइस आती कहाँ से है। इसके लिए हम अगर देखें तो इसकी, अगर इसे कंस्ट्रक्शन को देखें तो इसकी जो ट्रांसफार्मर का हम जानते हैं कि इसकी जो कोर होती है वो इसकी कोर ई या आई शेप की बनी होती है, जो पतली पतली सिलिकॉन स्टील की और या फिर CRGO मतलब कोल्ड रोल्ड ग्रेन ओरिएंटेड स्टील से बनी होती है, जिसमें सिलिकॉन स्टील कोल्ड रोल्ड CRGO से बनी होती है, जिसमें हम देखते थे पतली पतली पट्टियों को एक स्ट्रिप मतलब एक पतली पतली पट्टियों को लेमिनेशन करके एक पट्टी की टाइप बना के ई या आई शेप बना के उसमें हम वाइंडिंग की जाती है। अगर इसमें इस स्ट्रिप्स को क्यों जोड़ा जाता है, इसके लिए हम देखते हैं तो इसका कोर लॉस और हीटिंग इफेक्ट को कम करने के लिए इसकी पतली पतली पट्टियों को हमें लेमिनेशन करके अच्छे से चिपकाया जाता है। फिर अगर बात करें दोस्तों इसमें साउंड कहाँ से आती है, इसमें एक वर्ड आता है दोस्तों, इसमें मैग्नेटो वर्ड आता है कि मैग्नेटो एक्सट्रैक्शन। दोस्तों अगर बात करें तो मैग्नेटो एक्सट्रैक्शन के कारण ट्रांसफार्मर में हमें हमिंग नॉइस प्रोड्यूस होती है। मैग्नेटो एक्सट्रैक्शन क्या है, अगर इसमें प्रॉपर्टी देखें तो अगर किसी भी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है उसमें अगर मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाएगा तो अपनी शेप और डायमेंशन को चेंज करती है। यही इफेक्ट मैग्नेटिक एक्सट्रैक्शन कहलाता है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि ट्रांसफार्मर की जो कोर होती है वह एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से बनी होती है, जिसके कारण यह प्रॉपर्टी इसमें भी अप्लाई होती है। अगर देखें तो जब मैन्युफैक्चर के समय अगर हम इसको चिपकाया जाता है कि लेमिनेशन करके पत्तियों की स्ट्रिप्स को चिपकाया जाता है, लेकिन किसी न किसी वजह से इसमें गैप माइन्यूट मतलब छोटा सा एयर गैप बच जाता है, जिसमें यह वाइब्रेशन को जनरेट करता है। क्योंकि जब इसमें अगर इलेक्ट्रिसिटी को मतलब इलेक्ट्रिसिटी इंजेक्ट करेंगे तो इसमें कोर के द्वारा इसमें फ्लक्स जनरेट होता है। फ्लक्स के कारण सेकेंडरी वाइंडिंग कट करते हैं, जिसमें हमें वोल्टेज मिलता है, जिसमें वोल्टेज फ्लक्स कट करने में इसमें EMF जनरेट होता है, जिसमें कारण आउटपुट मिलता है। अगर देखें दोस्तों तो इसमें फ्लक्स को कट करते हैं, फ्लक्स को हम राउंड मतलब फ्लक्स अगर इसे जाता है इसमें पास होता है, तो इसमें देखते हैं कि अगर हम 50 हर्ज को अगर पास कराते हैं तो इसमें एक टाइम्स में 50 साइकिल कंप्लीट होते हैं, जिसमें कोर को 50 टाइम्स एक्सपेंड होती है, 50 टाइम कॉन्स्टेंट मतलब सिकुड़ती है, 50 टाइम बढ़ती है, 50 टाइम सिकुड़ती है, जिसके कारण इसमें वाइब्रेशन जनरेट हो जाता है। इसके कारण उसका वाइब्रेशन जनरेट हो जाता है और ट्रांसफार्मर में वाइब्रेशन जनरेट है, जिसके कारण उसमें हमिंग साउंड आने लगती है। अगर देखें दोस्तों तो इसको जैसे हम कम कैसे कर सकते हैं, अगर क्वेश्चन आता है कि हमें ट्रांसफार्मर कोर को कम कैसे करें, तो कम करने के लिए हमें अगर ट्रांसफार्मर को सबसे पहले अगर किसी प्रॉपर प्लेस में रखा हो जिसमें प्रॉपर स्पेसिंग चारों तरफ होनी चाहिए ट्रांसफार्मर की साइड में, और ट्रांसफार्मर की उसके अगर इस स्ट्रक्चर की बात करें बेस उसका अगर वेट के 10 kg है तो उसका 100 kg मतलब 10 टाइम्स ज़्यादा वेट का बनाया जाता है स्ट्रक्चर, जिससे उसका वाइब्रेशन को कम किया जा सकता है। अगर इसके चारों तरफ दीवार को पैड के मतलब एक नॉइस अब्जॉर्ब वाला पैड लगा कर हम इसको कम कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके इंटरव्यू में अगर क्वेश्चन पूछा गया कि इसका अगर ट्रांसफार्मर साउंड क्यों करता है, तो इसका आंसर आता है मैग्नेटो एक्सट्रैक्शन के कारण इसमें ट्रांसफार्मर की हमिंग साउंड जनरेट होते हैं।
दोस्तों इस तरफ देख सकते हैं कि ट्रांसफार्मर वॉइस नॉइस क्यों करता है। अगर इसमें हम देखें दोस्तों, तो अगर मैग्नेटोस्ट्रक्शन में अगर आपसे पूछा जाए कि कितना इसका डायमेंशन चेंज होता है, तो इसका आता है 10.8 सेंटीमीटर, मतलब एक सेकेंड में 10⁻⁸ सेंटीमीटर का स्पेंड और एक्सपेंड मतलब फैलता और सिकुड़ता है। अगर दोस्तों इसके अगर मैग्नेटोस्ट्रक्शन की सबसे पहले सर्वप्रथम इसको देखें तो 1842 में चार्ल्स जेम्स जूल के द्वारा सबसे पहले यूज में लाया गया था। इस तरह हम देख सकते हैं कि ट्रांसफार्मर के बारे में पूरी जानकारी लिए। इसी तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।